हेलो दोस्तों, मेरा नाम है देवेंद्र कुमार। आप देख रहे हैं मेगा डील। दोस्तों, आज की डील में आपके लिए लेके आया हूं जियो मोबाइल, जो इसकी मैंने अभी तक अनबॉक्सिंग भी नहीं की है। काफी अच्छा मोबाइल है, यूनिक फोन है, आप देख सकते हैं। और ये सिर्फ मेरे को 1500 में पड़ा है। पूरा टोटल चार्ज बताता हूँ। 153 का मैंने सिर्फ रिचार्ज कराया है। आपको मैं इसके बारे में पहले स्पेसिफिकेशन में दिखा देता हूँ, इसमें क्या क्या डिटेल है। आपको ये दिखा देता हूँ। मेड इन चाइना का फोन है ये, और लिख रखा है इस पर नोट फॉर रिटेल सेल, मतलब आप इसको बेच नहीं सकते खरीदने के बाद किसी मतलब स्टोर पे या किसी के थ्रू, जैसे कि आजकल काफ़ी चल रहा है कि काफ़ी जनों ने इसे बेच दिया है। और इसके बारे में हम अगर जाने तो इसकी डिटेल के बारे में, तो इसमें बॉडी SAR जो एक रेडिएशन होता है उसका लेवल इसका 0.796 वेट किलोग्राम की है। और इसकी मैन्युफैक्चरिंग हुई है 10/2017 को। तो आप जरा देख सकते हैं इसकी मैन्युफैक्चरिंग के बारे में। बाकी ये मेड इन चाइना का फ़ोन है। इसमें बताया गया है इन्होंने जियो जो सर्विस उन्होंने की, इन्होंने इसमें क्या क्या दे रखा है। अकाउंट विद माई जियो को दे रखा है, स्टे कनेक्टेड दे रखा है। आप मूवी देख सकते हो, वीडियो देख सकते हो, म्यूजिक सुन सकते हो जियो ऐप के थ्रू, जो उसमें प्री इंस्टॉल्ड है, आपको इंस्टॉल करनी पड़ेगी। डाउनलोड ऐप्स भी है इसमें। और टॉकिंग फेस अप टू डेट कर सकते हो, वीडियो कॉल कर सकते हो, गेम खेल सकते हो। इसके फीचर्स के बारे में बात की जाए तो HD वॉइस कॉल होगी, आपकी वीडियो कॉल होगी, 4G इंटरनेट है, मल्टीपल लैंग्वेज इसमें है जिससे आप सेटअप कर सकते हैं। GPS है, ब्लूटूथ है, वायरलेस वाईफाई है, इसमें वायरलेस FM है। 2 मेगापिक्सल का इसका बैक कैमरा है। VGA कैमरा इसका फ्रंट मेगापिक्सल का है, मतलब 50 मेगापिक्सल फ्रंट कैमरा VGA कैमरा है, जो जिससे आप वीडियो कॉल या आप सेल्फी ले सकते हो। 2.4 की इसकी TFT डिस्प्ले है जो QVGA पे है। 512 MB रैम है। ये काफ़ी अच्छी बात है कि इन्होंने रैम 512 MB दिया है। और 4 GB इंटरनल मेमोरी दी है। 2000 mAh की बैटरी है, जिसे आप बढ़ा नहीं सकते। और एक बात और है कि इसमें जो SD कार्ड है आपका सपोर्ट करेगा 128 GB का। 3.5 mm का जैक है इसमें। और बताता हूँ मैं आपको, तो इसमें आप टैप एंड पे मनी कर सकते हैं, जिसे NFC भी कहते हैं, जो काफ़ी स्मार्टफोनों में आजकल चल रहा है। पावर्ड बाय KAIOS, मतलब इसमें एंड्रॉइड का हिसाब नहीं है, KAIOS ने इसे मैन्युफैक्चरिंग की है। मैंने ये भी लेटेस्ट खरीदा है। ये भी मैंने नॉर्मली रिटेल से जाके लिया है, मतलब जियो स्टोर से। तो मैं आपको दिखा सकता हूँ। पैकिंग काफ़ी अच्छी है, हल्की पैकिंग है, ज़्यादा भारी मुझे वेट नहीं लग रहा। अब इसके बारे में अंदर से देखते हैं। ये देखिए, इसकी सील लगी पड़ी है यहाँ पे। ये सील देखिए आप। इस सील को मैं खोलूँगा। ये मैंने सील हटा दी है, इस पर जियो लिखा हुआ है। मैं आपको दिखाता हूँ इसको खोल के। ये देखिए, जियो का फ़ोन इसी के अंदर है। काफ़ी अच्छा लुक लग रहा है मेरे को इसका। फ़ोन का ब्लैक कलर है ये। एक बार दिखा देता हूँ। ये देखिए, ब्लैक कलर है, लैमिनेशन हो रखी है। पीछे उन्होंने ये पेपर लगा रखा है, इसका कुछ काम नहीं है जहाँ तक है। इसका कुछ काम ऐसा है नहीं। लाइफ का इसमें लिखा पड़ा है। इसके बारे में बात की जाए तो ये माइक नीचे की तरफ दे रखा है इन्होंने। इसका बैक कवर देखता हूँ हटा के। ये इसकी जियो सिम पहले से प्री लोडेड आ रखी है। यहाँ पे आप मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं। ये आपको जो मेमोरी कार्ड का दिख रखा है, इसमें भी अंदर की तरफ मेड इन चाइना लिखा पड़ा है, आप देख सकते हो। बड़ा बड़ा ये मेड इन चाइना का बना पड़ा है। स्पीकर इसका ये अपर है। ये स्पीकर है आपका आउट लाउड स्पीकर जिसे कहते हैं। ये आपका कैमरा हो गया। बाकी यहाँ पे सील लगी होती है, देखते सील है कि नहीं है। हाँ है, लाइव लिखा हुआ है। बाकी इसमें नीचे 3.5 mm का जैक है। ऊपर की तरफ फ्लैश है, LED। और बात की जाए जियो की तरफ से, तो है ये फ़ोन इन्होंने सिंबल दे रखा है। बैक कवर पे भी इन्होंने ऐसी सिंबल दे रखा है जियो की तरफ से। अब इसके बारे में देखते हैं इसके बॉक्स में क्या क्या मुझको मिला है। ये बैटरी है। बैटरी में आपको दिखा देता हूँ कितने mAh की बैटरी है ये देखिए, लाइफ के सिंबल के नाम की बैटरी है ये। 2000 mAh की बैटरी है ये। दिख रहा है आपको? 2000 mAh की बैटरी है ये। 7.4 की मेड इन चाइना लिखा पड़ा है, इस पर भी आप देख सकते हैं। तो 2000 mAh की बैटरी है। इसके अंदर बैटरी के अंदर एक पर्ची और है। इसके अंदर हम देखते हैं क्या है। ये स्कैनर है, बारकोड स्कैनर है, बिल से रिलेटेड।
इसमें आपका नंबर भी है। और बाकी देखते हैं हम इसके बारे में। इसका चार्जर है, चार्जर मेरे इसके साथ ऐसा है, बहुतों के साथ दूसरा चार्जर आया, पर इस वाले के साथ ये लेटेस्ट वर्जन है तो उसके साथ ये चार्जर आया। बाकी चार्जर को मैं हटा देता हूँ, इसकी केबल को, ये चार्जर है बस। और तो कुछ है नहीं, मैनुअल उन्होंने दिया नहीं है, पर कोई नहीं, हम बिना मैनुअल के भी चला लेंगे, इंडियन है क्योंकि हम सब चीज़ चलती है हमारे यहाँ पे। बाकी मैं इसको आपको ऑन करके दिखाता हूँ आपके सामने। एक मिनट में आपको दिखा देता हूँ इसे ऑन करके। ये देख सकते हैं इसमें लिखा रहा है पावर्ड बाय KaiOS, जिसने ये मतलब इसके एंड्रॉयड का बनाया। मैंने ये ऑन कर दिया बैटरी डाल के। अब ये हैवी लग रहा है, पहले हल्का लग रहा था क्योंकि मैंने इसमें बैटरी इसमें डाली है तो इसलिए हैवी लग रहा है ये फ़ोन। बाकी अब इसको स्टार्ट होने में टाइम लगेगा। ये देखिए जियो का सिंबल आएगा आपके साथ साथ। और बाकी इसमें कोई ईयरफोन वगैरह कुछ नहीं है, या इतना ज़्यादा कुछ खास नहीं है मतलब। बाकी फीचर्स इसके अच्छे हैं, मैंने देखे थे। अभी मैं इसमें पासवर्ड डालूंगा वाईफाई का, इसके थ्रू हम इसको अपडेट करेंगे। आपको अपडेट भी करना पड़ेगा जब ये फ़ोन लेगा होगा, क्योंकि इसका काफ़ी पुराने फ़ोनों में मतलब जो पहले आ चुके हैं उसमें अपडेट आया नहीं था, तो वो अब आया है अपडेट, तो मैं आपको वो भी दिखाऊंगा। तो आपको अपडेट करना पड़ेगा, तो इसलिए आप अपना फ़ोन जियो अगर आपने परचेज़ किया है तो आप उसको अपडेट कर ले, अच्छी तरह से अपडेट कर ले, मतलब आपका नोटिफिकेशन ज़रूर आएगी अपडेट करने की। और जहाँ तक देखते हैं भी ये ऑन हो चुका है ये फ़ोन। ठीक है, अब मैं इसमें पासवर्ड डालता हूँ इतने देर में, 1 मिनट के लिए। जियो म्यूजिक भी दे रखा है इन्होंने, जियो टीवी भी दे रखा है, माई जियो भी दे रखा है, ये सारी चीज़ इन्होंने दे रखी है। गाने भी सुन सकते हो, FM भी चला सकते हो, गेम भी खेल सकते हो, आप गेम में जाके गेम खेल सकते हो। ये देखिए लोडिंग कर रहा है गेम को। अभी मैं बता नहीं सकता किस टाइप के गेम आएंगे इसमें, वरना मैं आपको बता देता कि गेम किस टाइप के आएंगे इसके अंदर। तो इसमें थोड़ा टाइम लग रहा है तो मैं आपको बता नहीं सकता। बाकी इसके बाकी फीचर के बारे में बता देता हूँ मैं आपको जल्दी से। इसमें आपको मिलेगा वाईफाई मिलेगा, ब्लूटूथ मिलेगा, NFC मिलेगा, GPS मिलेगा आपको। तो इसके बारे में डिस्प्ले में साउंड वाउंड वगैरह मिलेगा। बाकी और कुछ खास है नहीं। सिम सिक्योरिटी मिलेगा, सिम पिन कार्ड लगा सकते हो, और डू नॉट ट्रैक का ऑप्शन दे रखा है। डाउनलोड कर लेना इसके अपडेटेड वर्जन को। 1 GB रैम अवेलेबल है, मतलब 1 GB स्टोरेज अवेलेबल है इसमें। 4 GB इन्होंने दिखाई थी, 512 MB अवेलेबल है। मतलब अभी 949 मतलब मीडिया आपका अवेलेबल है। एप्लीकेशन 1 GB तक आप यूज़ कर सकते हो, मतलब काफ़ी एप्लीकेशन आ सकती है। अगर आपको और डिटेल में जानना है तो आपको फ़ोन परचेज़ करना पड़ेगा, बाकी आप देख भी सकते हैं। उम्मीद है दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो जरूर पसंद आई होगी। मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। हेलो डियर फ्रेंड, लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें।